तो मोटरसाइकिल के रियर पोर्शन में जो सबसे पहली चीज आती है जहाँ से बेसिकली आप लोगों के बाइक में से आवाजें आती है, वो कॉमन चीज होती है बेसिकली आप लोगों की बाइक की चेन है। जैसे कि अगर आप लोगों को पता ही होगा बेसिकली आप लोगों के बाइक में पीछे के साइड में एक चेन होती है ना, जो टाइम टाइम पे लूज हो जाती है। वो बेसिकली आप लोगों के बाइक के रियर पोर्शन से वो आवाज निकालती है। इसका जो सोल्यूशन है वो काफी ज्यादा सिंपल है कि आप लोगों को अपने बाइक की जो चेन है उसको आप लोगों को सिंपली आप लोगों को टाइट करवाना है। बहुत ज्यादा टाइट नहीं करवाना है, क्योंकि बहुत ज्यादा टाइट करवाने की वजह से भी प्रॉब्लम होती है, लेकिन बहुत ज्यादा आप लोगों को लूज भी नहीं करवाना है उस वाली चेन को, कि मतलब वो जो है वो आप लोगों के बाइक के रियर पोर्शन से वो वियर्ड साउंड निकाले। सो ये तो बेसिकली एक आवाज हो गई। जो दूसरी आवाज होती है वो बेसिकली आप लोगों के बाइक के चेन के स्प्रॉकेट से आती है। चेन स्प्रॉकेट बेसिकली उस चीज को कहते हैं जहां पर आप लोगों की बाइक की चेन जो है वो लगी हुई रहती है ना। आप लोगों ने हर बाइक की आप लोगों ने साइकिल के पीछे देखा होगा कि एक दांत करके एक चीज एक लगी हुई रहती है, उसको बेसिकली स्प्रॉकेट कहते हैं। तो इसके पीछे वाले पहिए में भी एक स्प्रॉकेट एक लगा हुआ रहता है। कभी कभी ये होता है कि वो जो स्प्रॉकेट होता है ना, उसकी जो बेरिंग होती है ना वो कभी कभी कट जाती है, या फिर उस बॉल बेरिंग में भी चीजें जो है वो जाके फंस जाती है। तो वो मतलब अगर घूमती है तो वो आवाज करती है। एंड ऑब्वियसली आप लोगों के बाइक की जो इन स्प्रॉकेट है वो अगर अच्छे से घूमेगा नहीं, तब मतलब आप लोगों को बाइक चलाने में प्रॉब्लम आएगी और आप लोगों के बाइक के चेन स्प्रॉकेट से आवाजें आएंगी। इसका सोल्यूशन बेसिकली ये है कि आप लोगों को क्या काम करना है ना, आप लोग जब भी आप लोग अपने बाइक की आप लोग सर्विसिंग कराओ है ना, तब तक बेसिकली आप लोगों को जो है वो अपने बाइक के चेन स्प्रॉकेट को आप लोगों को ल्यूब कराना है ना। उसमें कोई आप लोगों को लुब्रिकेशन उसमें डलवाना है, जिससे कि मतलब आप लोगों के बाइक के चेन स्प्रॉकेट के अंदर अगर कुछ भी अगर फंसा हुआ है ना, तो वो बेसिकली वो बाहर निकल जाए। लेकिन अगर आप लोगों के बाइक की अगर चेन स्प्रॉकेट अगर खराब हो गई है, उसकी अगर बॉल बेरिंग अगर कट गई है, तब आप लोगों को जो है उसको चेंज आप लोगों को करवाना पड़ेगा। एंड ऑल्सो बाइक में जो होती है, बाइक में 2 चेन स्प्रॉकेट होती है। दोनों चेन स्प्रॉकेट अगर खराब हो जाती है या फिर मतलब कुछ अगर प्रॉब्लम आती है, तब मतलब ये चेन स्प्रॉकेट जो है ये आवाज करती है। तो सबसे पहले चेन हो गया, दूसरा हो गया चेन स्प्रॉकेट। जो तीसरी चीज होती है ना, जहाँ से बेसिकली मोस्ट कॉमन होता है आप लोगों के बाइक में से आवाज आना, वो चीज होती है बेसिकली आप लोगों के बाइक के रियर ब्रेक। जैसे कि मान लो कि आप लोगों के बाइक में पीछे के साइड में ड्रम ब्रेक है, तो ड्रम ब्रेक में क्या होता है ना, इसमें बेसिकली इसमें हॉर्स शू इसमें होता है। तो हॉर्स शू का जब लेदर जो घिस जाता है ना, जो बेसिकली ब्रेक लगाता है, उसके घिसने की वजह से उसका जो मेटल होता है वो ज्यादा एक्सपोज हो जाता है, जो आप लोगों के बाइक के ड्रम से लड़ता है। और जब भी आप लोग अपने बाइक आप लोग रियर ब्रेक को आप लोग प्रेस करते हो, तब बेसिकली आप लोगों के बाइक के रियर ब्रेक से चू चू करके आवाज आती है ना, जैसे चू करके आवाज आती है। यही काम जो होता है ये भी बेसिकली डिस्क ब्रेक के साथ भी होता है, कि अगर आप लोगों के बाइक के जो डिस्क ब्रेक का जो ब्रेक पैड होते हैं ना, वो अगर घिस जाते हैं, उसका अगर लेदर अगर घिस जाता है, तब बेसिकली आप लोगों के बाइक के ब्रेक पैड से आवाज आती है जब जब आप लोग अपने बाइक आप लोग ब्रेक आप लोग प्रेस करते हो। इसका जो सोल्यूशन है वो काफी ज्यादा सिंपल है, कि आप लोगों को अपने बाइक का जो ब्रेक पैड है उसको आप लोगों को चेंज करवाना पड़ेगा। अगर आप लोगों के बाइक का जो ब्रेक पैड है वो अगर घिस गया है तो, लेकिन अगर कोई भी अगर चू चू वाली अगर आवाज आती है, तो ये बेसिकली आती है आप लोगों के बाइक के ब्रेक की वजह से, चाहे वो फ्रंट की बात हो या फिर वो रियर की बात हो। तो ये तो बेसिकली हम लोगों ने बात कर ली आप लोगों की बाइक की चेन की, आप लोगों के बाइक के ब्रेक्स की, चाहे वो ड्रम ब्रेक हो या फिर डिस्क ब्रेक हो, कोई भी ब्रेक हो। इसके अलावा जो चौथी जो जगह होती है जहाँ से बेसिकली आप लोगों के बाइक में से आवाज आने के चांसेस होते हैं, वो जगह होती है बेसिकली आप लोगों के बाइक के रियर टायर के एक्सल से। कभी कभी क्या होता है कि आप लोगों के बाइक का जो रियर टायर का जो एक्सल होता है ना, उसमें थोड़ी बहुत उसमें गंदगी वंदगी जो है वो फंस जाती है। गंदगी चिपकने से क्या होता है ना, कि कभी कभी डस्ट पार्टिकल जो होते हैं वो आप लोगों के बाइक के जो एक्सल होता है उसको थोड़ा बहुत उसको काट देते हैं, जिससे कि मतलब आप लोगों के बाइक का जो रियर टायर है वो अगर घूमता है ना, तो वो चू चू करके आवाज करता है, या फिर वो जो है वो बहुत ही ज्यादा एनोइंग आवाज निकालता है। एंड ऑल्सो अगर कोई अगर टायर है उसमें अगर बहुत ज्यादा गंदगी अगर चली गई है, तो वो आप लोगों के बाइक के टायर को थोड़ा बहुत जाम भी करता है, जिससे कि मतलब आप लोगों के रियर टायर में को घूमने में थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। सो ये जो प्रॉब्लम है ये काफी ज्यादा कॉमन है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो अपने बाइक के रियर टायर या फिर किसी भी टायर को वो लोग जो है वो लुब्रिकेट नहीं कराते हैं, जिसके वजह से मतलब ये आवाज आने वाली प्रॉब्लम जो है ये आती है ना, बहुत ज्यादा कॉमन होता है। सो इसका जो सोल्यूशन है वो काफी ज्यादा सिंपल है। अगर आप लोगों के बाइक के टायर के एक्सल में अगर कोई भी अगर गंदगी फंस गई है या फिर अगर कोई बाल वाला अगर फंस गया है, तब आप लोगों को बेसिकली वो जो ऑयल नहीं होता है, जो लुब्रिकेशन वाला ऑयल होता है, वो आप लोगों को अपने बाइक के उस टायर के एक्सल में आप लोगों को डाल के है ना, टायर को 2-4 बार हाथ से उसको चलाना पड़ेगा, जिससे कि मतलब लुब्रिकेशन से वो जो गंदगी जो चिपकी हुई है आप लोगों के बाइक के टायर के एक्सल में, वो मतलब थोड़ा सा सॉफ्टन अप हो जाए है ना। सॉफ्ट होने के बाद वो बेसिकली वो बाहर निकल जाए घुमाने की वजह से। नहीं तो अगर आप लोगों को अगर कोई अगर ब्रश अगर मारने की भी अगर जरूरत पड़े है ना, तो ब्रश आप लोग जो है वो कोई मार दो आप लोगों के बाइक के टायर के एक्सल में, कोई भी मतलब आप लोगों के बाइक के रियर के टायर के एक्सल से कोई भी
आवाज ना आए। लेकिन अगर आप लोगों की बाइक का जो एक्सेल है ना, वो अगर कट गया है, वो खराब हो गया, डैमेज हो गया थोड़ा सा, है ना, तब इसका जो सॉल्यूशन है वो रिप्लेसमेंट है, क्योंकि अब उसको कैसे उसको ठीक किया जा सकता है। तो आप लोगों को अपने बाइक का जो टायर का एक्सेल है उसको आप लोगों को चेंज ही करवाना पड़ेगा। अगर आप लोगों के बाइक का जो टायर का एक्सेल है वो अगर डैमेज हो गया है तो ये तो बेसिकली टायर के एक्सेल की बात हो गई। अगर हम लोग अगर टायर के एक्सेल से अगर थोड़ा सा ऊपर आएंगे तो आप लोगों के बाइक का जो रियर शॉकर होता है ना, वहां से भी कभी कभी आवाज आने के चांसेस होते हैं। अब किसी भी बाइक के रियर शॉकर से आवाज आने की जो वजह होती है वो बहुत सारी वजह होती है। कभी कभी आप लोगों के बाइक का जो रियर शॉकर होता है उसका जो हाइड्रोलिक्स होते हैं वो खराब हो जाते हैं, मतलब उसके अंदर का जो लिक्विड होता है वो खराब हो जाता है, या फिर मतलब वो रिग्ड हो जाता है। इसके अलावा जैसे आप लोगों के बाइक के पीछे का कोई अगर हैवी बंदा का बैठता है ना, जिससे कि आप लोगों के बाइक का जो शॉकर है वो कुछ ज्यादा ही दब जाता है, तब बेसिकली ये जो आवाजें हैं ये आती है। शॉकर से आवाज आना जो है ये एक्चुअली कॉमन होता है, क्योंकि बहुत सारे बाइकों के शॉकर से आवाज आती है। लेकिन मोस्ट केसेस में प्रॉब्लम ये होती है कि जो शॉकर होता है उसकी ऑयलिंग जो है वो या तो खत्म हो चुकी होती है, नहीं तो शॉकर की बेसिकली बहुत सारे लोग जो है वो ऑयलिंग नहीं करवाते हैं। सो अगर आप लोगों के बाइक के अगर रियर शॉकर से अगर आवाज अगर आ रही है ना, सबसे पहला काम तो आप लोग ये करो कि आप लोग जो है वो अपने रियर शॉकर को आप लोग ऑयलिंग पहले करवा के देख लो कि कहीं आप लोगों के बाइक के रियर शॉकर की प्रॉब्लम कहीं ऑयलिंग तो नहीं है, कि लैक ऑफ ऑयलिंग की वजह से बेसिकली आप लोगों के बाइक के रियर शॉकर से आवाजें आ रही है। क्योंकि मतलब मेनली यही प्रॉब्लम होती है ना मोस्ट ऑफ द बाइक्स में, कि ऑयलिंग जो है वो नहीं हुई होती है। ऑयलिंग कराने के बाद भी अगर आप लोगों के बाइक के अगर शॉकर से अगर कुछ अगर आवाजें अगर आ रही हैं, इसका मतलब आप लोग समझ सकते हो कि या तो आप लोगों के बाइक का जो शॉकर है वो खराब हो गया है ना, मतलब वो पूरी तरह से बैठ गया है, नहीं तो उसके अंदर के जो हाइड्रोलिक्स होता है ना उसमें प्रॉब्लम आ गई है, या तो उसका लिक्विड उसका खत्म हो गया है, नहीं तो मतलब वो जो हाइड्रोलिक्स है वही पूरा खराब हो गया है। तो ऐसे केस में क्या होता है ना कि अगर आप लोगों के बाइक का जो हाइड्रोलिक्स है वो खराब हो जाता है, या फिर उसका अगर लिक्विड अगर खराब अगर हो जाता है, तब आप लोगों को क्या करना पड़ेगा ना, आप सिंपली आप लोगों को अपने बाइक का जो रियर शॉकर है उसको आप लोगों को चेंज करवाना पड़ेगा, या तो उसको रिप्लेस आप लोगों को करवाना पड़ेगा। लेकिन अगर ऑयलिंग अगर उसकी होती है या फिर अगर वो अगर रिफिल होता है तो आप लोगों को उसको रिफिल करवाना पड़ेगा। इसके अलावा जो छोटे मोटे जो आवाजें आती है ना, जो कि आप लोगों के बाइक के रियर पोर्शन से आती है, जैसे कि आप लोगों के बाइक के रियर पोर्शन में अगर कोई अगर डैमेज अगर हो गया हो, जैसे कि आप लोगों के बाइक का जो मड गार्ड है वो अगर टूट गया हो, है ना, या फिर उसका अगर कोई अगर स्क्रू लूज हो गया हो, नहीं तो जैसे आप लोगों के बाइक का जो सारी गार्ड है ना, तो वहां से भी कभी कभी आवाजें जो है वो आती है। अगर वो अगर लूज अगर हो जाता है तो ऐसे बेसिकली ऐसे बहुत सारी कॉमन चीजें होती है जहाँ से आवाजें आती है ना, मड गार्ड, साड़ी गार्ड, और जैसे आप लोगों के बाइक के इंडिकेटर से। अब ये जो चीज है ये बेसिकली काफी ज्यादा कॉमन है, तो मैं इन सब चीजों के बारे में मैं बताऊंगा तो नहीं, लेकिन फिर भी यार अगर कोई अगर ऐसी अगर लूज अगर चीज है तो उसको टाइट करवाने से ही ये प्रॉब्लम जो है वो दूर हो जाती है। सो चलो गाइस, जो नीचे जो सब्सक्राइब का बटन है उसको आप लोग दबा देना, एंड ऑल्सो जो नीचे जो लाइक का बटन है उसको भी आप लोग दबा देना। अगर आप लोगों के बाइक में अगर कोई भी अगर टिकिंग की साउंड आती है, कोई भी वियर्ड साउंड आती है, मोस्ट प्रोबेबली ये हो सकता है कि आप लोगों के उस टिकिंग वाले प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप लोगों को पता चल पाए। तो चलो गाइस, मैं भी क्या करता हूँ, मैं जाता हूँ अपने घर पे और आज के इस ब्लॉग को करता हूँ यहीं पर ही खत्म। चलो गाइस, बाय बाय, सी यू सून, सी यू टुमारो। हम मिलते हैं आप लोग सब कल। चलो गाइस, बाय बाय।